अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे प्यारे नाज़रीन, कैसे हैं आप? इस्लामी भाइयों, आज मैंने आपके लिए नींद में खराटों का बेहतरीन इलाज लाया हूँ। जो लोग नींद में खराटे लेते हैं, दूसरे उनसे बहुत तंग होते हैं। साथ अगर बंदा लेता है तो बीवी मुश्किल में होती है, अगर बीवी लेती है तो उसके साथ सोया हुआ उसका खामन मुश्किल में होता है। इसलिए मैं आज आपके लिए खराटों का एक बेहतरीन नुस्खा लाया हूँ। इंशाअल्लाह इस्तेमाल करेंगे तो आपके खराटे ख़त्म हो जाएंगे। नुस्खा क्या है कि सरसों का तेल नाक में डालें। सरसों के तेल को एक ड्राप में डाल लें और सोते वक्त 4 से 5 कतरे एक सुराख में डालने हैं, 4 से 5 कतरे एक सुराख में डालने हैं। ये नहीं एकदम नहीं डाल देने हैं, बस आस्ते आस्ते डालने हैं। और इंशाअल्लाह ये चंद दिन अमल करेंगे तो इंशाअल्लाह आप ठीक ठाक हो जाएंगे। भाईजान, सिर्फ सरसों का तेल डालना है और कोई तेल नहीं डालना है। ये ना हो कि आप जिम्मे का डाल दें या अलमंड या कोई और कोकोनट डाल दें, सिर्फ सरसों का तेल डालना है। और भाई के लिए दुआ करना है, इंशाअल्लाह फ़ायदा होगा। भाई के चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा, कमेंट भी करिएगा, मेहरबानी होगी।